والصلاه والسلام على رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد يا اول الكلام اللهم صل على سيدنا مولانا محمد يا وسط الكلام اللهم صل على سيدنا مولانا محمد يا اخر الكلام اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما انفعنا الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم عمل کی نیت کر لیں سننے والے بھی عمل کی نیت کر لیں اور کہنے والے بھی انشاءاللہ میں بھی نیت کرتا ہوں جو بھی کہوں گا انشاءاللہ عمل کی نیت سے کہوں گا اور ہم سب یہ نیت کریں کہ جو بات بھی سنیں گے انشاءاللہ عمل کی نیت سے سنیں گے اور انشاءاللہ عملی طور پر اس پر اہتمام کے ساتھ پابندی کے ساتھ عمل کریں گے آخری پہر اٹھنے کی ترتیب پھر فرمایا کہ آخر شب میں اٹھنے کے لیے ضروری ہے کہ رات میں جلد سویا جائے اس سے آخر شب میں اٹھنے میں آسانی ہوتی ہے اب تک میں اپنے دوستوں سے یہی کہتا تھا لیکن تجربے سے معلوم ہو کہ یہ بات قابو میں نہیں آ رہی کیونکہ بمبئی میں رات دیر تک جاگنا لوگوں کا معمول بن چکا ہے جس کی وجہ سے تہجد کے وقت اٹھنا دشوار ہوتا ہے لہذا اب بتوفیق الہی یہ بات سمجھ میں آئی کہ اب انہیں رات میں جلد سونے کی ترتیب دینے کے بجائے آخر شب میں ہمت کر کے کھڑے ہونے کی ترتیب دیا کروں آخر شب میں ہمت کر کے کھڑے ہونے کی ترتیب دیا کروں لہذا اب میں اسی کی ترتیب دیتا ہوں میں نے ان سے کہا کہ نیند اور تھکن کتنی ہی غالب کیوں نہ ہو لیکن تم ہمت کر کے اٹھ جایا کرو اور دو چند رکعتیں پڑھ لیا کرو الحمد للہ اس تدبیر کے کچھ مثبت نتائج سامنے آ رہے ہیں اب کچھ باہمت افراد ایسے تیار ہو گئے ہیں کہ جنہیں اس تدبیر پر عمل کرنے کی وجہ سے تہجد کے وقت اٹھنا نصیب ہو جاتا ہے جب نفس پر بوجھ ڈال کر اس وقت اٹھیں گے تو رات میں جلد سونے کی فکر از خود لاحق ہو جائے گی جلد سو جاؤ سویرے اٹھنا ہے اس طرح رات میں دیر گئے تک جاگنے کی عادت بھی چھوٹے گی اور عشاء کے بعد کسی طرح کی لغویات اور فضولیات میں مشغول ہونے سے بھی بچیں گے مختلف شعبوں سے متعلق دعا مانگنے کی ترتیب ایک روز اس عاجز سے فرمایا کہ اگر مشغولی کے سبب ایک وقت میں بیٹھ کر طویل دعا مانگنے کا موقع نہ ملے تو اس ترتیب پر عمل کر لیا کرو کہ ہر نماز کے بعد ایک عنوان سے متعلق دعا مانگو مثلاً فجر کی نماز کے بعد اپنے اور اپنے گھر والوں کے لیے دنیا کی بھلائیوں سے متعلق دعا مانگ لو ظہر کے بعد آخرت کی بھلائیوں سے متعلق دعا مانگ لو عصر کے بعد اپنے اساتذہ مشائخ دوست احباب رشتہ دار اور پڑوسیوں کے لیے دعا مانگو مغرب کے بعد عامۃ المسلمین کے لیے دعا مانگو اور عشاء کی نماز کے بعد اپنی اور اپنی امت کی ظاہری باطنی جسمانی اور روحانی صحت اور دینی ترقیات سے متعلق دعا مانگو اس کے علاوہ بھی مختلف شعبوں سے متعلق بہت سی دعائیں اپنی سمجھ اور فہم کے متعلق مانگی جا سکتی ہیں اس ترتیب پر عمل کرنے کا ایک فائدہ یہ ہوگا کہ روزانہ اپنے لیے اور پوری امت کے لیے مختلف عنوانات کے تحت بہت سی دعائیں مانگنے کی توفیق مل جائے گی اہتمام سنت کی برکت عشاء فرما کے متبیع سنت آدمی کو اللہ پاک غافل رہنے نہیں دیتے اگر کبھی وہ غفلت کے سبب خلاف سنت عمل کی طرف بڑھتا بھی ہے تو اللہ پاک خود اسے متنبع فرماتے ہیں کہ تو کیا کر رہا ہے جب تو ہر موقع پر میرے محبوب کے طریقے کا خیال رکھتا ہے تو میں تجھے اس وقت غافل کیسے چھوڑ دوں لہذا ہر عمل میں اتباع سنت کا اہتمام کرنا چاہیے اس کی برکت سے آدمی ہر موقع پر خلاف سنت کاموں سے بچا لیا جائے گا عزت کا سامان عشاء فرما کے جب آدمی پورے دین پر عمل کرتا ہے تو اسے چین سکون عزت اور دنیا اور آخرت کی کامیابی لوگوں کے دلوں میں محبت اللہ پاک کی محبوبیت سبھی کچھ ملتی ہے جس کی ہم سب کو تلاش ہے ہم یہ چاہتے ہیں کہ چین بھی مل جائے ہم یہ چاہتے ہیں کہ سکون بھی مل جائے ہم یہ ہر ایک کی عزت کون بے عزتی کو چاہتا ہے کون ذلت اور رسوائی کو چاہتا ہے ہر کوئی چین کو چاہتے ہیں سکون کو چاہتے ہیں عزت کو چاہتے ہیں دنیا کو بھی چاہتے ہیں آخرت کو بھی چاہتے ہیں اور اللہ تعالیٰ خود یہ دعا سکھائے ہم کو قرآن مجید کے اندر ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ دنیا بھی اچھی ہو آخرت بھی اچھی ہو دنیا اور آخرت کی کامیابی لوگوں کے دلوں میں محبت اللہ پاک کی محبوبیت سبھی کچھ ملتی ہے اس لیے کہ ساری چیزیں دین کی مکمل تابع داری میں رکھی گئی ہیں اس کی سینکڑوں مثالیں ہیں کہ جن لوگوں نے دین کو اپنایا اللہ پاک نے عزت اور سرخروئی ان کے
और उनकी ऐसी मोहब्बत लोगों के दिलों में डाली कि उन्हें दुनिया से रुखसत हुए सदियां गुजर गई, लेकिन आज भी उनकी मोहब्बत लोगों के दिलों में तरोताजा जिंदा साहब कलाम औलिया अल्लाह। देखिए हमें सहाबा कराम से किस कदर अकीदत और मोहब्बत है। अगर कोई हमारे माँ बाप को गाली दे तो शायद हम बर्दाश्त कर जाएं, लेकिन अगर कोई किसी सहाबी को बुरा भला कह दे तो हम उनमें से हर शख्स मरने कटने को तैयार हो जाएगा। हमारा ये अमल एक तरफ हमारे ईमान की अलामत है तो दूसरी तरफ हमारी सहाबा कराम से इंतहाई अकीदत और मोहब्बत का खुला सबूत भी है। इसी तरह सहाबा कराम के बाद ताबईन तबे ताबईन और तमाम औलिया कराम और बुजुर्गान दीन के साथ मोहब्बत का भी यही आलम है। हालांकि हमने उनमें से किसी को नहीं देखा, उसके बावजूद हम उन अल्लाह वालों से मोहब्बत करते हैं, उन्हें अपने सरों का ताज समझते हैं, उनकी खिदमत और तकद्दस पर अपनी जान तक देने को तैयार रहते हैं। आखिर यह क्या चीज़ है? यह वही महबूबियत है जो दीन को अपनाने पर अल्लाह पाक ने उन्हें अता फरमाई कि सदियाँ गुजर जाने के बावजूद वो आज भी लोगों के दिलों पर इसी तरह हुकूमत कर रहे हैं जिस तरह अपनी हयात मुबारक में किया करते। लिहाजा दीन को अपनी ज़िंदगी में दाखिल करने की फिक्र करें कि उसी के ज़रिए हकीकी इज्जत और मोहब्बत और सुरूई नसीब होती है। लेकिन हमको इसलिए दीन की ताबेदारी नहीं करना है कि हमको लोग याद रखना है, सदियों तक हमको याद रखना है, इसलिए हमको दीन पर अमल नहीं करना। जैसे बात चल रही है कि सदियों तक साहब अकरम को याद किया जा रहा है, औलिया अल्लाह को याद किया जा रहा है, अब हमारे दिल में भी यह बात आ सकती है कि भाई हमको भी याद रखना है और एक दो तीन सदी तक तो हमारा नाम है ना सबके जुबानों में। ये नियत जब ये नियत होगी तो हो गई मन तवाज़ा लिल्लाह रब्बा, जब अल्लाह ताला के लिए तवाज़ो इख्तियार करते हैं तो अल्लाह ताला खुद वो सामान हो जाता है। अगर हम ये नियत करके हम दीन पर अमल कर रहे हैं कि हमको लोग याद रखें, लोग हमारी इज्जत करें, लोग हमसे मोहब्बत करें, तो फिर औलाद सबब राहत होगी या जहमत, यानी औलाद हमारे लिए राहत और सुकून का जरिया बनेगी या जहमत का। इरशाद फरमा के हमारी औलाद हमारे राहत को हमारी और इरशाद फरमा के हमारी औलाद हमें राहत पहुंचाएगी या फिर हमारी तकलीफ और परेशानी का सबब बनेगी, दोनों में से कोई एक सूरत जरूर बनेगी। अगर हम उन्हें दीन सिखाएंगे और सुन्नत और शरीयत के सांचे में डालेंगे तो इंशाल्लाह ये हमें राहत पहुँचाएगी, हमारे हुकूक पहचानेंगे और उन हुकूक की अदायगी को अपनी सआदत समझेंगे। और अगर हम उन्हें दीन न सिखलाया और सुन्नत और शरीयत से बेगाना रखा तो यही औलाद हमारे लिए सिर्फ तकलीफ और परेशानी का बल्कि जिल्लत और रुसवाई का सबब बनेगी और हमें खून के आंसू लाएगी। आजकल इस बात का खुली आंखों से मुशाहदा हो रहा है। मैं अपनी आंखों से एक बच्चे को भी देखा और एक बच्ची को भी देखा, एक लड़के को भी देखा और एक लड़की को भी देखा। आज़ाद जिंदगी यानी तालीम के अंदर आज़ादी न तालीम और तरबियत की फिक्र, तो इंटर होने के बाद घर से ऐसे गायब हो गए कि तकरीबन 6-7 साल तक ना वालदेन से कोई रब्ता, पता नहीं वालदेन मतलब इतने रो रो के 5 साल उनके अजीरन की ज़िंदगी हो गई। और एक लड़की का भी सुनते रहते हम, सबके सामने आते रहते वाक ऐसे कि लड़की को डॉक्टर ही पढ़ा रहे और लड़की गायब है, कोई पता। अगर हम दीन की उनकी फिक्र करें बच्चों की तो फिर वो हमारे लिए राहत का सबब बने। लिहाजा अगर हम चाहते हैं कि हमारी औलाद हमारे लिए राहत का सबब बने तो हमें उनकी दीनी तालीम और तरबियत उनके अखलाक और किरदार का नीज वज़ाफ़ता का पूरा ख्याल रखना होगा, वज़ाफ़ता का भी पूरा ख्याल रखना होगा, उन्हें अच्छी सहबत फराहम करना और गुरुओं की सोहबत से मुकम्मल बचाना होगा। बच्चे तो बच्चे, बच्चियों के और ज़्यादा अहतमाम करना होगा, बच्चे तो बच्चे, बच्चियों का और ज़्यादा अहतमाम करना। लेकिन बच्चियों को आजकल तालीम निस्वान और आगे बढ़ाना है, तरक्की देना है, बच्चियों को घरों में ले रखना है जकड़ के, ऐसे नारे बुलंद हो रहे हैं और एक ऐसा मिजाज कल्चर का बनता जा रहा है जिसकी वजह से उम्मत की बच्चियों का हाल मत पूछिए, उम्मत की बच्चियों का हाल मत पूछिए, बयान नहीं कर सकते। जो घराने शरीफ घराने समझे जाते हैं जिनके वालदे शरीफ और वो आगे की तालीम की फिक्र करके उनको आगे बढ़ाने की फिक्र करें पूरा उनके उल्टे ऐसा, नीज़ उनकी नकलो हरकत की मुकम्मल निगरानी करनी होगी, नीज़ उनकी मुकम्मल। ये समझिए कि अगर हमारी औलाद है तो
तो हम उन औलाद की फिक्र करें, अगर नहीं है तो इंशाल्लाह नियत कर लें कि इंशाल्लाह जब हमारी औलाद हो जाएंगी इंशाल्लाह मुकम्मल ये जो बातें सुनी जाएंगी उसको खत्म करें। लेकिन अब अगर हम मतलब साहिब औलाद नहीं हैं, शादीशुदा नहीं हैं, तो हम अपने आप पर ये चीज़ों को लागू करें। हम अपने आप पर अगर हमारी शादीशुदा नहीं है, हमारी अभी तक साहिब औलाद नहीं है, तो हम ये बातों को अपने आप पर ये लागू करें। नीज़ उनकी हर नकलो हरकत की मुकम्मल निगरानी करनी होगी। वालिदैन होने की हैसियत से ये सारे काम और इंतजाम न सिर्फ हमारी दीनी मुआशरती जिम्मेदारी है, बल्कि इस जिम्मेदारी की अदायगी में हमारी इज्जत और आफियत भी मुस्तमर है। इज्जत और आफियत भी मुस्तमर है। बच्चे को बच्चा समझकर तरह न दें कि बच्चा ही तो है, यानी बच्चे को बच्चा समझकर खामोश न बैठें कि अभी तो बच्चा है, आगे चलकर समझ जाएगा। इस तरह नज़रअंदाज करना और उनकी काबिल गिरफ्त गलतियों से चश्मपोशी करना आगे चलकर उनकी शख्सियात के बिगाड़ के साथ साथ खुद हमारी उखरवी गिरफ्त और पकड़ का भी सबब बनेगी। आखिरत तो है ही, दुनिया भी जलील होगी, दुनिया में भी जिल्लत उठाएगी। गीबत की इब्तदा कैसे होती है? इरशाद फरमाया कि जिस तरह हर दात में नूर होता है, तवज्जो की बात है, इरशाद फरमाया कि जिस तरह हर दात में नूर होता है, इसी तरह हर गुनाह में जुल्मत होती है, हर गुनाह में जुल्मत होती है, और निगाह रखने वाले उसे महसूस भी कर लेते हैं आदमी चंद रोज तजुर्बे के तौर पर अपने घर में हर किस्म का गुनाह बंद करके देखे अगर जरा भी बसीरत की निगाह रखता होगा उसका असर अपने घर में जरूर महसूस करेगा। अपने घर की बात कहना तो नहीं चाहिए, हजरत फरमाए हजरत के हाजी शकीन साहब का मतलब करता हूँ, मेरे शेख हजरत हुरम सिद्दीक साहब, हजरत हकीम शाह हजरत शाह हकीम तक साहब रहमतुल्लाह अलैह के मिलने के बाद उनके इंतकाल के बाद पनवेल के हाजी शकीन साहब हैं, उनसे रुजू हो गए, उनकी किताब पढ़कर सुना, तो वो फरमा रहे हाजी शकीन साहब अपने घर की बात कहना तो नहीं चाहिए लेकिन जब मौके की मुनासिबत से जुबान पर आ जाती है तो कह देता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे घर के तमाम अफराद ने तय कर रखा है कि हम घर में गीबत नहीं होने देंगे, हम अपने घर में गीबत नहीं होने देंगे। अव्वल तो किसी का गायबाना तस्किरा नहीं करेंगे और अगर करेंगे तो खैर और भलाई के साथ करेंगे, लेकिन उनके लिए जो मशशुदा है, वरना हम जैसों के लिए तो खैर से भी किसी का तस्किरा नहीं करना, शुरू नहीं करना चाहिए किसी का तस्किरा, मेरे जैसों के लिए, हम जैसों के लिए। और उस तस्किरे को भी जितना जल्दी मुमकिन हो सकेगा बंद कर देंगे, इसलिए कि किसी का गायबाना तस्किरा पहले कहे तो अल्लाह अकबर अब तो सिर्फ यानी जुबान खुल गई तो गीबत के लिए ही खुल रही, जुबान खुल गई तो सिर्फ गीबत के लिए खुल रही हमारी जुबान, जहाँ पे भी देख ली मुशाहदा कर लीजिए, हम खुद अपने आजाद पे मेहनत कर लीजिए कि जुबान खुल गई तो गीबत के लिए ही खुल रही, ये हालत है। इसलिए कि किसी का गायबाना तस्किरा पहले पहल तो खैर के साथ शुरू होता है, फिर बात निकलते निकलते गीबत तक पहुंच जाती है, इसलिए खैर के तस्किरे को भी जल्द अज जल्द बंद करने की कोशिश करेंगे। इस सिलसिले में मुझे एक नौजवान तालिब इल्म की बात बहुत ही अच्छी लगी, उसने मुझसे कहा कि हजरत हम दो दोस्त अक्सर साथ रहते हैं, हमने गीबत से बचने के लिए आपस में तय कर रखा है कि जो मौजूद नहीं उसका तस्किरा नहीं, दो आपस में दोस्त शेख से अपने शेख से फरमा रहे कि हम लोग आपस में तय कर लिए कि जो मौजूद नहीं उसका तस्किरा नहीं, उस पर अमल करने की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग गीबत करने और सुनने से महफूज रहते हैं। देखिए कितनी प्यारी बात कही कि जो मौजूद नहीं उसका तस्किरा नहीं, ये याद रखना, जो मौजूद नहीं उसका तस्किरा नहीं। मेरे शेख हजरत हुर्रम सिद्दीक साहब का अमल करता हूँ, उनके भाई हैं रिश्ते के कोई भाई, तो उनका एक मामल अक्सर सुनाते हैं, हजरत सुनाते हैं कि उनके खले खालाजा भाई या कोई भाई रिश्ते में कोई भाई है, तो उनके सामने अगर कोई गीबत शुरू कर दे तो एक तमस्कुर के अंदाज में मजाक के अंदाज में ये बोलते हैं कि भाई आज तो मेरा मूड नहीं है भाई गोश्त खाने का, बिल्कुल अब तो मेरा मूड ही नहीं है गोश्त खाने का, बिल्कुल मूड नहीं है भाई, प्लीज आप क्यों गोश्त खाने से क्या मिला था अयुहि को आहुम ही मैदा फकर, क्या तुम इस बात को पसंद करते हो कि अपने मुर्दार भाई का गोश्त खाए, गीबत ये चीज़ है।
तो वो अपना मामूल बना लिए कि आप उनके सामने अगर कोई तो हजरत मेरे शेख के भाई है तो उनके सामने किसी का अगर तस्करा करते तो फौरन बोल देते भाई मेरा मोल नहीं है भाई कोशिश बिल्कुल। तो हमें ऐसा मामूल बना लिया। मेरी अहलिया हजरत की मेरी अहलिया बहुत कम सुखन थी, मेरी अहलिया बहुत कम सुखन, कम सुखन में बहुत कम बात करने वाली, यहाँ वहाँ की बात करना गोया जानती ही नहीं। जहाँ वहाँ की ये बड़े हजरत हैं अब भी हजरत के मलफूजात में नहीं तो दिल लगे की बातें करते रहते अभी भी हजरत अकेले में मौका मिलते अभी आगे शायद बात आ सकती या कभी आएगी तो जब भी मौका मिलता अकेले में फौरन में अपने अहलिया के साथ बूढ़े हो गए हजरत भी शायद तकरीबन 70 साल के हो गए होंगे और उनके अहलिया भी तकरीबन 60 के होंगे साठ। तो अभी भी मैं जब भी मौका मिलता है मैं फौरन अपने अहलिया के साथ जिंदगी शुरू कर देता हूँ, मजाक शुरू कर देता हूँ। आजकल हमारा मिजाज ऐसा हो गया कि शादीशुदा लोगों का कि बीवी के साथ मजाक करते ही नहीं हो, बीवी के साथ मजाक करते ही नहीं, बीवी के साथ मजाक करना चाहिए, बीवी के साथ जिंदगी की बातें करना चाहिए, बीवी खुश होती है। ऐसे कई वाकयात हैं बीवी के साथ ऐसा हो, बीवी के साथ ऐसा दबाव बीवी के ऊपर, बीवी के साथ इतना ऐसे कई वाकयात हैं। अभी कल अभी मेरे उस्ताद मुकर्रम का इंतकाल हुआ था, तरह तरह जाना हुआ तो एक साहब का तस्करा है ऐसे तो गीबत के दर्जे में बस ऐसे ही होती तो ऐसे कोई ऐसा उनके अहलिया का इंतकाल हो गया तो उनके शौहर की कैफियत सुना रहे थे कि अल्लाह खून क्या आंसू रोना ऐसे ऐसा बर्ताव नहीं कर सकता। ये हाल है दीनदार दीनदार थे तो भी वसा खता सब कुछ लेकिन ये हाल यहाँ वहाँ की बात करना तो गोया जानती है। अल्हम्दुलिल्लाह अक्सर जिक्र करती रहती है हत्ता के खाना पकाते हुए भी जिक्र करती रहती है। यही वजह है कि कई लोगों ने हमारे घर का खाना खाने के बाद कहा कि आपके घर के खाने में नूर महसूस होता है अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। मैंने कहा भाई ये मेरा कमाल नहीं है बल्कि उस जिक्र के असरात हैं जो अहलिया पकाते वक्त करते हैं। तो पहले हम खुद बनने की कोशिश करें, बीवी को हम बनाने की कोशिश करें, पहले हम खुद बन जाए फिर उसके बाद बीवी के ऊपर नरमी से मोहब्बत से हम बीवी को बनाने की अहलिया को बनाने की फिक्र करें। हम बनते नहीं, हमारे अंदर बिगाड़ वैसी है, हमारे अंदर जुल्मतें वैसी हैं, हमारे अंदर बुरी आदतें वैसी हैं, लेकिन बीवी बन जाना चाहिए, बीवी पर्दे का इंतजाम करना, बीवी हर गुनाह से हिफाजत के इंतजाम करना, हम जो चाहें करें पूरा दिन क्या अमल करने वाले नहीं दिया। तो ये पहले शेख बने मेहनत करें उसके बाद उनके बीवी बच्चों के ऊपर असर आ। चुनांचे एक मरतबा लक्ष्मण जी ये मेरा कमाल नहीं है बल्कि उस जिक्र के असरात हैं जो अहलिया पकाते वक्त करती हैं। चुनांचे एक मरतबा नक्शबंदी सिलसिले के बुजुर्ग सुबह के वक्त मेरे घर तशरीफ लाए और नाश्ता किया। दो रोज के बाद उन्होंने मुझे फ़ोन किया और कहने लगे कि आप मुझे एक मरतबा खाना खिलाएंगे और एक मरतबा फिर से आप एक मरतबा एक और मरतबा खाना खिलाएंगे। मैंने कहा हजरत ज़रूर तशरीफ लाइए ये नेकी और पूछ पूछ के अल्लाह वालों का आना तो हमारे लिए ये तो मेरे लिए सआदत की बात है। जब वो तशरीफ लाए तो फरमाया भाई खाना खाना मकसूद नहीं है, सारी उम्र खा खा कर ही बाल सफ़ेद हो चुके हैं। असल बात यह है कि जिस दिन से आपके घर का नाश्ता किया है कल्ब में नूर ही नूर महसूस कर रहा हूँ, दिक्कत भी बहुत है और इस अरसे में हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत भी हो चुकी है इसलिए दोबारा खाना खाना चाहता हूँ। दोस्तों अपने घर की मुस्कुराहट का इसका आदि बनाएं और उसकी अहमियत समझें, आप जाके जुल्म से फिरने शुरू करना जाके जिक्र कर करते भी पकाना देखो नहीं पकाना, अब फजर की नमाज कज़ा हो गई हमारी तुमने नहीं जिक्र करके नहीं पकाया होगा मेरी नमाज कज़ा हो गई अब ऐसा नहीं करना इसका मतलब ये नहीं पहले अपने आप को बनाना उसके बाद फिर ये सब चीज़ें ये जो मनाजिर हैं बाद में लूँगा। हम बने तो फिर महसूस होते हम खुद नहीं बने और बीवी को बोल रहे कि तुम जिक्र नहीं करें इसलिए मेरी नमाज नहीं कज़ा हो गई, तुम जिक्र नहीं करें मेरा नाका हो गया जिक्र का नाका हो गया, तुम खाना पकाते हो जिक्र नहीं करें मेरे आमाल में कोताही हो गई। खुद बनना है दोस्तों अपने घर की मुस्कुराहट को इसका आदि बनाएं और उसकी अहमियत समझाएं कि जब जब जिक्र करते हुए खाना बनाओगी तो नरमी से मोहब्बत से उनको समझाने की कोशिश करें इसका मतलब ये जब जिक्र करते हुए खाना हम अगर अपने अहलिया या वालदे भाई बहन वगैरह उनको हम ये तस्करा सुनाना चाहते हैं कि इस तरह की बात हुई
ऐसा वाक्य सामने आए तो आप लोग भी खाना पकाते कर गुस्सू का इस्तेमाल करें, जिक्र का इस्तेमाल करें, ऐसा तरतीबन बात हो, तरतीबन बात हो, तंबीहन बात हो, लंबी सोच, तो उसके असरात खाने में भी महसूस होंगे और उसकी बरकत से मामूली खाने में भी लज्जत और हलावत महसूस होगी। दोस्तों, जब बीमार होता हूं और घर पर पड़ा रहता हूं तो उस वक्त भी ये अमल नहीं भूलता और मौका मिलते ही दिल लगे शुरू कर देता हूं। आगे मौका मिलते ही दिल लगे शुरू कर देता हूँ। चुनांचे जब अहलिया किसी काम में मेरे कमरे में आती है तो उन्हें देखकर कसदन और ज्यादा कराता हूँ, तो वो इस तरह कराता हूँ, हाय तकलीफ और हो रही, ज्यादा हो रही, कसदन हाय बहुत दुखता है, और उनसे कहता हूँ कि तुम्हें मेरे साथ रहते हुए इतने साल हो गए लेकिन अभी तक ये नहीं समझी कि जरा पास आकर बैठ जाए, कुछ हाल चाल पूछ लें, कुछ हंसी मजाक की बातें कर लें ताकि कुछ तो मेरी तकलीफ कम हो। आप बात करेंगे, आप मेरे साथ अहलिया है, बात करेंगे तो यानी दर्द में कुछ कमी महसूस होगी। वो नाज भरे अंदाज में कहती है, गुनाह भरे अंदाज में, उम्र इतनी हो चुकी लेकिन अभी भी दिल्ली की बातें कर रहे। आज हमारा हाल उल्टा है, कहती है कि तकलीफ आपको है और मैं आराम करूं तुम्हें आपके साथ बैठकर, अब क्या मैं भी आपके साथ यहीं बैठी रहूं, मुझे घर में बहुत काम है। ये तो मैं भी जानता हूँ कि उन्हें घर में बहुत काम रहता है, अक्सर मेहमानों की आमद रफ्त लगी रहती है, लेकिन यूं ही दिल्ली के तौर पर कह देता हूँ ताकि उनका जी खुश हो जाए और उन्हें एहसास भी रहे कि मुझे बहुत चाहते हैं, ये मुझे बहुत चाहते हैं। और भी तस्वीरें उनके अहलिया के साथ। नंबर सात, तरतीब आ रहा है, एक दो सुनाता हूँ। नंबर सात, मेरी अहलिया अल्हम्दुलिल्लाह तहज्जुद की पाबंद है, अक्सर मुझसे पहले बेदार हो जाती है, ताहम जिस रोज मैं पहले बेदार होता हूँ तो उस दिन इस्तेंजा और वजू से फारिग होने के बाद उनका मुसल्ला बिछा देता हूँ और करीब ही उनके मामूलात की किताबें भी रख देता हूँ जिन्हें वो तहज्जुद के बाद पढ़ती हैं। हालांकि ये कोई बड़ा काम नहीं है, लेकिन आप सोचें कि जब ये वजू से फारिग होकर लौटेंगी और मुसल्ला बिछा पाएंगी और मुसल्ला बिछा हुआ पाएंगी और मुसल्ले के करीब ही अपनी किताबें भी रखी भी देखेंगी तो ये देखकर उनका जी खुश होगा या नहीं, जरूर खुश होगा। उन्हें यह एहसास नहीं होगा कि मेरा बड़ा ख्याल रखते हैं, मेरे शोहर मेरा बड़ा ख्याल रखते हैं, लेकिन आज हम जाके अपने अहलिया को तहज्जुद के पाबंद नहीं बनाना, बहुत मेहनत के बाद तहज्जुद के पाबंद होते हैं और उनको भी बहुत मुश्किल याद रहती, बच्चे छोटे हैं तो उतना आसान नहीं होते तहज्जुद के पाबंद करें। घर में आशिक बनकर नहीं, हाकिम बनकर नहीं। फिर अपने हाजरीन से अजराए मजाक और दरिया फरमाया, बताओ भाई इस तरह की बातें कहीं सुनते हो, आप हजरात भी सोचते होंगे कि कैसा पीर है जो ऐसी इश्तिया बातें बताता है, आप जो चाहे राय कायम करें मेरे मुताबिक, मुझे कोई परवाह नहीं, लेकिन अच्छी तरह समझ लें कि घर में आशिक बनकर रहना ही चाहिए, घर में आशिक बनकर ही रहना चाहिए, हाकिम बनकर नहीं। जब आशिक बनकर रहेंगे तो आपस में दिली मोहब्बत रहेगी। मेरी इन बातों को सुनकर हजरत मुफ्ती अब्दुल्ला साहब फूलपुरी दामत बरकातों कहते हैं कि शकील भाई को जोरू यानी बीवी से बात करने का बड़ा ढंग आता है। हाँ यहाँ ढंग है और ये सारे ढंग अल्लाह वालों ही से सीखे। नफ्स की ताअत की लज्जत, नफ्स को ताअत की लज्जत चकाएं। इरशाद फरमाया कि जिस तरह गुनाह में लज्जत होती है इसी तरह ताअत में भी लज्जत होती है, गुनाह में लज्जत है तो ताअत में भी लज्जत है। अलबत्ता दोनों लज्जतों में दो बातों का फर्क है, अलबत्ता दोनों लज्जतों में दो बातों का फर्क है। नंबर एक, गुनाह की लज्जत आरजी और वक्ती होती है जबकि ताअत की लज्जत देर बाद होती है। नंबर दो, गुनाह के बाद तबीयत नादिम और बेचैन रहती है, गुनाह के बाद तबीयत नादिम बेचैन बेकैफियत बेचैनी की कैफियत, जबकि ताअत को अंजाम देने के बाद तबीयत में फरहत और इंबिसाब की कैफियत होती है, इत्मीनान की कैफियत होती है, दिली सुकून नसीब होता है और अल्लाह के ताल्लुक में इजाफा महसूस होता है। अलगर्ज ताअत और मासियत दोनों में लज्जत है और नफ्स लज्जत का तालिब होता है अब ये हम पर मुनहसर है कि हम नफ्स को किस तरह की लज्जत का आदि और खुश होकर बनाएंगे। अगर हम नफ्स को ताअत की लज्जत चकाएंगे तो वो हमसे बार बार ताअत की लज्जत का मुतालबा खुद करेगा, और अगर हम उससे मासियत की लज्जत चकाएंगे तो वो हमसे बार बार मासियत की लज्जत का मुतालबा करेगा।
जब नफ्स लज्जत ही चाहता है तो क्यों क्यों ना हम उसे दात की लज्जत चकाई जाए ताकि वह हमसे बार बार उसी लज्जत का मुतालबा किया करें। दोस्तों अल्लाह वाले यही करते हैं कि अल्लाह वाले यानी इजाला नहीं करते। इजाला यानी किसी भी चीज़ का तबीयत में जो जो चीज़ इंसान की आदि बन जाती है जो चीज़, तो उसका इजाला नहीं होता बल्कि उस आदत को उस तरह तरमीम कर देते हैं। क्या उसको दूसरा लफ्ज़ क्या कहते हैं उसके सामने तो आपके लगते हैं इजाला उसके मुकाबले में कोई लफ्ज़ यानी कन्वर्ट कर देते हैं यानी उसको यानी उसकी मुकम्मल तौर पर उसको इजाला नहीं करते। यानी जैसे मिसाल के तौर पर गुस्सा है तो गुस्से का इजाला नहीं होता। जैसे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला का यानी ज़माने जाहिलियत में भी गुस्सा था लेकिन जब ज़माने इस्लाम में जो गुस्से की कैफियत है वो दीन के खिलाफ होनी पड़ती, मिजाज के खिलाफ होनी पड़ती थी, दुनिया के खिलाफ कोई बात होती उस पर नहीं थी, दीन के खिलाफ कोई होता तो फिर उस पर। तो इजाला नहीं बल्कि इमारा है, इमारा यानी तबीयत को दीन की तरफ मायल करते इमारा। आप सबकी दोस्तों अल्लाह वाले यही करते हैं कि अपने नफ्स को ताक की लज्जत चका देते हैं जिसकी बिना पर उनका नफ्स उनसे बार बार उसी लज्जत का मुतालबा करता है। यही वजह है कि फिर उनके लिए ताक पर मुदाम दवाम और इस्तेमाल आसान हो जाता है। आज सड़कों पर ईमान की हलावत लुट रही है। एक मरतबा इस आदिश ने अपना हाल आपसे बयान किया कि अल्लाह के फजल करम और आपकी तवज्जो की बरकत से अब बदनिगाही नहीं होती, अब बदनिगाही नहीं होती, निगाह नीचे रखकर चलने का इंतजाम करता हूँ। एक मरतबा आज माने उनके हजरत नहीं है उनके मुरीद जो कि ये किताब के मुसन्निफ हैं मलकुजात वो कलम बरती हैं वो, एक मरतबा मैंने अपना हाल अपने शेख से यानी हाजी शकील साहब से बयान किया कि अल्लाह ताला के फजल करम और आपकी तवज्जो की बरकत से अब बदनिगाही नहीं होती, अब बदनिगाही नहीं होती। तो अल्लाह वालों से बात सुने कि ज़ाहरी तौर पर इंसान बूढ़ा होता यानी बाल सफ़ेद हो जाते हैं लेकिन नफ्स के दाढ़ी के बाल सफ़ेद नहीं होते, वो वैसे ही जवान रहता नफ्स मरते दम तक जवान रहता, कभी बूढ़ा नहीं होता। एक मरतबा इस आदिश ने निगाह नीचे रखकर चलने का इंतजाम करता हूँ लेकिन अल्लाह पाक ने आँख का हल्का ऐसा बनाया कि सामने की जानब देखने पर दाएँ बाएँ यानी लेफ्ट राइट की चीज़ें बिला इरादा नज़र आ जाती, वो साफ दिखाई नहीं देती लेकिन बहरहाल नज़र आती। इस तरह जब निगाह नीचे रखकर चलता हूँ और दाएं बाएं जानिब से कोई नामहरम गुजरती है तो बिलकस्त तो उसे नहीं देखता लेकिन निगाह के दायरे में आ जाती है, तो क्या ये बात भी काबिले गिरफ्त है? हजरत से पूछे आपने अव्वल तबस्सुम फरमाया हजरत हाजी शकील साहब ने, फिर इरशाद फरमाया कि मुझे इन बच्चों के सवाल से बड़ा नफा होता है, मुझे इन बच्चों के सवाल से बड़ा नफा होता है, ऐसा मेरे साथ भी होता है हजरत फरमा रहे कि मेरे साथ भी होता है, मैं भी तो इंसान हूँ, मेरे भी वही आंखें, जब मैं चलता हूँ फिर नज़रें नीचे रखता हूँ तो जब मैं नज़रें नीचे रखता हूँ तो आँख का जो दायरा है यानी अल्लाह ताला आँख के अंदर ऐसी कशिश रखते हैं तो उसको हर तरफ से नज़र आता है। तो वही बात होता है कि इस तरह मेरे साथ भी होता है लेकिन मैं इस सूरत में यह करता हूँ कि अगर नामहरम दाएँ जानब से राइट से आप गुजर रही है तो मैं अपना रुख कुछ बाएँ जानब कर लेता हूँ, लेफ्ट में अपना रुख मोड़ लेता हूँ, और अगर बाएँ से जानब से गुजर रही है तो अपना रुख कुछ दाएँ जानब कर लेता हूँ ताकि उसका वजूद भी ख्याल में न बैठ सके, फिर फरमाया कि जब कोई नामहरम पास से गुजरती है तो नफ्स को उसकी जानब नकबत होती है। हजरत शाह की मुत्तर साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि किसी को अगर नामहरम को देखने की यानी अगर दिल के अंदर इरादा नहीं है तो फिर उसके अंदर कमजोरी है। अगर तकाजा हो फिर बचा जा रहा तो फिर यह है तकबे की अलामत। फिर फरमाया कि जब कोई नामहरम पास से गुजरती है तो नफ्स को उसकी जानिब रुग़बत होती है, उससे तो उनके नफ्स को उसकी तरफ रुग़बत हो हमें फौरन अपना रुख दूसरी जानिब फेर लेना चाहिए। फिर फरमाया कि निगाह की इबादत एक ऐसा अमल है कि अल्लाह पाक ने उस पर ईमान की हलावत देने का वादा फरमाया, उस पर ईमान की हलावत देने का वादा फरमाया। ये अजीब बात है कि मुसल्ले पर बैठे रहने पर अल्लाह पाक ने ईमान की हलावत देने का वादा नहीं फरमाया, मुसल्ले पर बैठे रहने पर तवज्जो फरमाया। ये अजीब बात है कि मुसल्ले पर बैठे रहने पर अल्लाह पाक ने ईमान की हलावत का
ईमान की हलावत देने का वादा नहीं फरमा, बल्कि बाजार में रहते हुए निगाह की हिफाजत करने पर ईमान की हलावत देने का वादा फरमाया। बाजार में रहने पर निगाह की हिफाजत करने पर ईमान की हलावत देने का वादा फरमाया। आजकल ईमान की हलावत सड़कों पर खुलेआम लुट रही है, खुलेआम लुट रही है, लेकिन समेटने वाले बहुत कम, लेकिन समेटने वाले बहुत कम। अल्हम्दुलिल्लाह चंद दिनों से तबीयत ठीक है, इसलिए फजर की नमाज पढ़ने मस्जिद चला जाता हूँ। आज ही की बात है कि जब फजर की नमाज पढ़ने मस्जिद पर जा रहा था तो उसी रास्ते से कुछ औरतें भी गुजर रही थी, जब कोई औरत पास से गुजरती और मैं अपनी निगाह की हिफाजत करता तो मुझे अपने कल्ब में ईमान की हलावत महसूस होती, अपने कल्ब में लबर शान ये ईमान की दावत महसूस करने की तौफीक अता फरमाए। और जितना हम निगाह की हिफाजत की कोशिश करते करेंगे तो शैतान नफ्स की तरफ से उतना दबाव प्रेशर बढ़ता जाएगा, हम परेशान नहीं होना, करते रहना फिर इंशाल्लाह एक वक्त आ जाएगा इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, फिर उसके बाद निगाह उठती नहीं, यूं महसूस होता कि मेरा दिल अल्लाह अल्लाह कर रहा है। ईमान जब फिर से सुने और मैं अपनी निगाह की हिफाजत करता तो मुझे अपने कल्ब में ईमान की हलावत महसूस होती है, यूं महसूस होता कि मेरा दिल अल्लाह अल्लाह कर रहा है। यह लज्जत वो हलावत हर किसी को हासिल हो सकती है, कोई निगाह की हिफाजत करके तो देखे। अल्लाह पाक आज भी ये नेमत देने को तैयार है, हम तो माइल बकरम हैं, कोई साइली नहीं, राह दिखलाएं किसे, राह रव मंजिल ही नहीं, तरबियत आम तो है जो जौहर काबिल ही नहीं, जिससे तामीर हो आदम की ये गोकुल ही नहीं, कोई साहिब हो तो हम शान कही देते हैं, ढूंढने वालों को दुनिया भी नहीं देते, बल्कि मैं तो यहाँ तक कहता हूँ कि थोड़ी देर मस्जिद में बैठ कर जिक्र तिलावत करो और उठने उठते वक्त अपने ईमान की सतह और कल्बी कैफियत का जायजा लें, बल्कि मैं तो यहाँ ये कहता हूँ कि थोड़ी देर मस्जिद में बैठ कर जिक्र तिलावत करो और उठते वक्त अपने ईमान की सतह और कल्बी कैफियत का जायजा लो, उसके बाद बाजार चले जाओ, बाजार का चक्कर लगाते वक्त जब कोई नामहरम पास से गुजरे तो उसने के साथ अपनी निगाह पस्त कर लो, अल्लाह पाक मुझे देख रहे हैं, अल्लाह पाक मेरे साथ हैं, अल्लाह पाक मेरा दिल भी देख रहे हैं, उन्होंने मुझे इसको देखने से मना किया है, और इसी वक्त गर्दन झुका दो और चार मर्तबा अल्लाह अल्लाह कहो, चार मर्तबा अल्लाह अल्लाह कहो, उसको आहिस्ता आहिस्ता से कहना है। कहने में जो लज्जत मिलेगी वो मस्जिद में बैठ कर जिक्र करने पर भी नहीं मिलेगी, खुद महसूस होगा कि उस वक्त की ईमानी सतह मस्जिद में बैठते वक्त की ईमानी सतह से बहुत बढ़ जाएगी। और भी है इंशाल्लाह आइंदा नमाज सुनेंगे, बस ये आखिर की बात सुनाता हूँ, तवज्जो से सुने, बल्कि मैं यहाँ तक कहता हूँ कि थोड़ी देर मस्जिद में बैठ जाए अमल की नीयत से, इंशाल्लाह हम कोई इसका अमल में भी इंशाल्लाह अमल की नीयत से कर रहा हूँ, हम सब अमल की नीयत से सुने, अमली तौर पर यह करने के लिए हजरत कह रहे हैं कि थोड़ी देर मस्जिद में बैठ जाए जिक्र तिलावत और कर ले और उठते वक्त अपने ईमान की सतह और कल्बी कैफियत का जायजा लेते हैं, महसूस होगा खुद का खुद महसूस होगा, दिल में इतना इत्मीनान होगा जब जिक्र करेंगे, जब जिक्र तिलावत फजर के बाद जो भी मामूल है जिसको कल्बी हमारा मामूल है देख लें, कल्बी तौर पर कितना इत्मीनान होता है, ईमानी सतह कितनी बड़ी हुई महसूस होती है, अब उसके बाद दुनिया की कोई चीज़ तीन महसूस होती है, चाहे वो बिरयानी क्यों ना हो, चाहे वो धन दौलत क्यों ना हो, चाहे कुछ भी हो, जिक्र करने के बाद मामूल अपना वजीफा पूरा करने के बाद जो कल्बी कैफियत खुशी महसूस होती है दुनिया की कोई चीज़ उसके मुकाबले में हेज। उसके बाद बाजार चले जाओ, उसके बाद क्या फरमा रहे हैं, अपना मामूल पूरा करके बाजार चले जाओ, नहीं जब भी जा रहे उस वक्त बाजार का चक्कर लगाते वक्त जब कोई नामहरम पास से गुजरे तो जितनी खूबसूरत लड़की हमारे सामने से गुजरेंगी उतना कल्ब का कैफियत उस तरफ बढ़ेगा, नफ्स और शैतान की तरफ से, हम जितना नजरों को नीचे करेंगे शैतान और नफ्स उतना हमको उस तरफ तवज्जो करने की कोशिश करेगा, वही है अल्लाह, बस वही है अल्लाह। बाजार का चक्कर लगाते वक्त जब कोई नामहरम पास से गुजरे तो उस इस्तेज़ार के साथ अपनी निगाह पस्त कर लो कि अल्लाह पाक मुझे देख रहे हैं, क्या इस्तेज़ार करना है, अल्लाह पाक मुझे देख रहे हैं, अल्लाह पाक मेरे साथ हैं और अल्लाह पाक मेरा दिल भी देख रहे हैं, उन्होंने मुझे इसको देखने से मना फरमाया है, उन्होंने इस लड़की को देखने से मना फरमाया, बात करने से मना फरमाया, हर चीज़ से मना फरमाया,
अभी आज की बात बताता हूँ। फजर की नमाज से पहले छोटी लड़की का, मेरी छोटी लड़की को रात में बुखार आया, दवाई वगैरह पर मिला के हम चले गए, सो गए। फिर फजर में उठते बहुत ज़्यादा बुखार आया, एंटीबायोटिक की जरूरत थी, तो फजर पढ़ने के फजर जल्दी से मस्जिद में पढ़ता मैं यहाँ और जाकर एंटीबायोटिक लेने पर, तो एक जगाने के लिए फिर उधर जाकर मिला है बीचों से, तो आया तो अहलिया मेरे बाथरूम में गए थे, तो हम एहतियातन हमारे भाव कर रहे थे बड़े भाव, तो उनको मिला दिया कि भाई उनको थोड़ा सा इस मामले में बीमारी हो बच्चे, तो इनको थोड़ा तजुर्बा अच्छा है, तो मैं अहलिया उनको फ़ोन करके बुला दिया बच्चे को बुखार आ रहा है थोड़ा सा। तो मैं जैसे ही आप नमाज पढ़ते हुए घर आया आया तो दरवाज़ा को खटखटा में खटखटा के पूछा कि भाई नाम दिया गया था, तो अंदर भावक बोले कि भाई तुम पार हो गए, तो आप उस वक्त अब मेरा दिल बोल रहा था कि भाई मेरे भावक से पूछ लो कि बच्चे की तबीयत कैसी है, मेरा दिल बोल रहा था, अब वो दिल नहीं बल्कि शैतान बोल रहा था, दिल नहीं बल्कि शैतान बोल रहा था कि पूछ लो। तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह काबू करके नहीं हरगिज़ नहीं पूछना, इसलिए कि नामहरम है मेरे लिए, मेरी भावच है, उनसे बात करना मेरे लिए बिल्कुल जायज़ नहीं, मैं हरगिज़ नहीं बात करूँगा। तो मैं और दूर हट गया खामोश हो गया, तो उसके बाद आगे कैफियत में। तो इस तरह जब हम बचने की कोशिश करते हैं तो शैतान नफ्स और ज़्यादा दबाव डाल के गुनाह में मुबला करने की कोशिश करते हैं, और अल्लाह पाक मेरा दिल भी देख रहे हैं, उन्होंने मुझे इसको देखने से मना किया और इसी वक्त गर्दन झुका, यह सब अल्लाह वालों की सोहबत का असर है, कोई कमाल नहीं है हमारा, कोई कमाल नहीं, अल्लाह वालों की सोहबत, अल्लाह वालों की निगरानी, अल्लाह वालों से हमेशा रब्ते में रहने के असरा है, उनकी तरफ से तवज्जोआत होती हैं, उनकी तरफ से दुआएं होती हैं, जब वो अल्लाह ताला के सामने तन्हाई में खलबत में जब दुआएं करते हैं तो हमारा भी नाम ले लेते हैं, तो इसलिए बस उनकी उन दुआओं की उन फिक्रों की वजह से अल्लाह पाक हमारी मदद फरमा देते हैं। तो उस वक्त क्या करना है, उस वक्त चार मरतबा अल्लाह अल्लाह आहिस्ता आहिस्ता से इस वक्त कहने में जो लज्जत मिलेगी वो मस्जिद में बैठ कर जिक्र करने पर भी नहीं मिलेगी, खुद महसूस होगा कि उस वक्त की ईमानी सतह मस्जिद में बैठते वक्त ईमानी सतह से बहुत बढ़ जाएगी। अल्लाह ताला अमल कर।